नमस्ते, मैं हूं अनामिका कोठारी और आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं एक ऐसी प्रैक्टिसेस जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। और इस प्रैक्टिस का नाम है जल नीति। जल नीति एक योगिक षटकर्म है जो हठ योग ग्रंथ है, उनमें इसके बारे में काफ़ी कुछ बताया गया। जल नीति का अभ्यास करने से पहले जानते हैं कि हमें क्या क्या फायदे इसके होते हैं। तो सबसे पहले जल नीति का जो मेन काम है वो है हमारे जो नसल पैसेजेस हैं उनको क्लीन करना। कई बार जो भी डर्ट है, जो भी पॉल्यूटेड एयर है, वो हमारे यहाँ पे जब स्टोर हो जाती है, डर्ट पार्टिकल स्टोर हो जाते हैं, उनको रिमूव करने के लिए, उनको हटाने के लिए जल नीति का अभ्यास बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। जल नीति का जब हम अभ्यास करते हैं तो इससे जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक है और जो हमारी नसल कैविटीज है उनको क्लीन करता है। अस्थमा में, एलर्जी में और जिनको बहुत ज़्यादा अगर हेडेक रहता है तो उनके लिए यह बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस है। ब्रीथिंग क्वालिटी को भी इम्प्रूव करता है और माइंड को काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स करने में यह एक बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस है। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, एंग्जाइटी रहता है, तो ऐसे में भी आप जल नीति का अभ्यास कर सकते हैं और विद इन अ वीक आपको इसके बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। जल नीति का अभ्यास करने के लिए हमें 4 चीज़ें चाहिए। सबसे पहले हल्का गुनगुना गर्म पानी, उसके बाद में जल नीति का पॉट और एक हैंकी और थोड़ा सा नमक। जो हल्का गुनगुना पानी है उसमें हल्का सा यानी कि चुटकी भर नमक आपको डालना है और उसको हिला के थोड़ी देर रख देना है। मेरा जल नीति का पॉट और इसको करने के लिए हमें पहले हल्का सा आप इस तरीके से आगे झुके, बैक को आपको स्ट्रेट रखना है और जब आप इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको मुंह को खुला करके रखना है। कैसे करेंगे? पहले हम करेंगे अपनी राइट नॉस्ट्रिल के अंदर इसको डालेंगे, फिर धीरे धीरे इसका अभ्यास करेंगे। दूसरी साइड से भी रिपीट करेंगे। हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं, उसके बाद में आपको खड़े होकर कपालभाति करना है, यानी कि दोनों हाथों को घुटनों पे रखना है और फिर फोर्सफुली एक्सहेलेशन करते हुए जो भी एक्स्ट्रा वाटर आपकी नॉस्ट्रिल में रह जाता है उसको बाहर निकालेंगे। इस तरीके से आप अपने हैंकी को पहले रख सकते हैं और फिर फोर्सफुली करेंगे। जब तक आप कंफर्टेबल फील ना हो, आपको जब तक ऐसा फील ना हो कि जो प्रॉपर जो वाटर है वो बाहर आ गया, तब तक आपको इस तरीके से कपालभाति की प्रैक्टिस करनी है। जब आप इसको पूरी तरीके से प्रैक्टिस कर लेंगे उसके बाद काफ़ी सूदिंग और रिलैक्सिंग आप फील करेंगे। प्रैक्टिस आप बैठकर भी कर सकते हैं। पहले आपको कागासन में यानी कि पैरों को खोलकर बैठना है और उसके बाद में सेम जैसे हमने खड़े होकर किया वैसे ही बैठकर इस प्रोसीजर को दोहराना है। जो आपको ज़्यादा इजी लगे आप उसमें इसका अभ्यास कर सकते हैं। जल नीति जब हम करते हैं तो हमारा ये एक ही पैसेज है। अगर हम लेफ्ट से कर रहे हैं तो वो राइट से निकल जाएगा और राइट से कर रहे हैं तो लेफ्ट से ऑटोमेटिकली जो वाटर है वो बाहर आ जाता है। लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि आप जब इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो अपने मुंह को खुला रखें, मुंह को आपको बंद नहीं करना है। और इसको करने के बाद में अच्छे से कपालभाति की प्रैक्टिस आप जरूर करें, क्योंकि जब
आपका जो भी वाटर है जो आपकी नॉस्ट्रल्स में गया है, साइड में जो भी जमा हुआ है और जो भी म्यूकस है वो बाहर आ जाएगा बहुत ही अच्छे से। तो कपालभाति की प्रैक्टिस आप जरूर करें और उसको करने के बाद आप काफी ज्यादा लाइट और हल्का फील करेंगे। तो आशा करती हूँ कि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं ऐसे एक और वीडियो के साथ जल्दी। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।